ગણેશ ચતુર્થીને લઈ સુરતમાં પોલીસ કમિશનર દ્વારા જાહેરનામું બહાર પડાયું છે અને પાંચ ફૂટની પીઓપીની મૂર્તિ તથા નવ ફૂટની માટીની મૂર્તિ માટે જાહેરનામું બહાર પડાયું છે આગામી સાત સપ્ટેમ્બરે ગણેશ ચતુર્થી અને સત્તર સપ્ટેમ્બરે ગણેશ વિસર્જન થનાર છે તે પહેલા ત્યારથી જ સુરત પોલીસ કમિશનર દ્વારા જાહેરનામું બહાર પડાયું છે ગણપતિ બનાવતા કારીગરોને સુરત પોલીસની સ્પષ્ટ સૂચના અપાઈ છે જેમાં પાંચ ફૂટની પીઓપીની મૂર્તિ અને નવ ફૂટની માટીની મૂર્તિ બનાવવાનું જાહેરનામું બહાર પડાયું છે

कि माटी की मूर्ति नौ फुट तक है और पीओपी ओ पी पाँच फुट तो हम लोग जारनामा के हिसाब से जो रूल्स रेगुलेशन है वो फॉलो करूँगा और हम लोग नौ फुट से ज़्यादा मूर्ति नहीं बनाऊँगा पी ओ पी की जो मूर्ति लोग बिठाते उनको बारे में आप क्या बोलना चाहोगे ये तो पूरा ऑल इंडिया में पी पी का कहीं भी नहीं चलता है सिर्फ मुंबई और सूरत में ही चलता है बाकी तो हमारे हिसाब से ये पी पी का मूर्ति जो है ना पर्यावरण के लिए बहुत ही हानिकारक है क्योंकि आने वाले जो जनरेशन हैं हमारे उनके भविष्य के बारे में चिंता करना है तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये जो भूकंप हो रहा है फिर रेगिस्तान में बाढ़ आ रहा है ये सब जो होता है भूस्खलन जो होता है ये पर्यावरण के हिसाब से ही होता है तो पर्यावरण को बचाना हमारा काम है ठीक है ना लोगों को क्या अपील करना चाहोगे आप लोगों को तो मैं यही अपील करूंगा कि ज्यादा से ज़्यादा मिट्टी का मूर्ति में लोग ज्यादा ध्यान दें क्योंकि यहाँ पे विसर्जन का भी काफ़ी तकलीफ है इस बार कौन सी अलग ऐसी मूर्ति बनाई है जो आकर्षण का केंद्र बना हुआ है तो अभी तो बन रहा है जब, जब बन जाएगा कंप्लीट तब तो मालूम पड़ेगा ऐसा तो अभी शुरू है शुरू दिन पहले ये मूर्ति बनाने में आती है चार महीने पहले स्टार्ट करना पड़ता है कितनी मूर्ति बेच लेते हो ये लगभग 200 250 300 कोई नक्की नहीं है जैसे जैसे सेल होगा ऐसा ऐसे बनते रहेगा सूरत के भावी भक्तों कितने आते हैं मूर्ति लेने के लिए सूरत से ही आते हैं मोस्ट ऑफ सब बड़ौदा से भी आते हैं आजू बाजू नवसारी से भी आते हैं मैक्सिमम सूरत का ही है